अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं डिस्कवर न्यूज़ हेल्थ चैनल। तो आज एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो आज कोजुम जोम सिरप का जो है ना रिव्यू लेकर आया हूँ। ये बेसिक जो है ना कफ सिरप है। इसमें 3 फार्मूले इस्तेमाल किए गए हैं। आप देख सकते हैं, ये पढ़ सकते हैं। और जो है ना 120 ml में जो है ना ये सिरप है। वैसे ये मेरे ख्याल 60 ml में भी होता है और इससे जो है ना बड़ा भी होता है। तो ये 120 ml में कोसोम ई सिरप है, खांसी का सिरप है। और बहुत ही जो है ना ये ज़्यादा मुफीद सिरप है खांसी के लिए। ख़ुसूसन ये जो है ना बलगमी खांसी के लिए जो है ना ये सिरप है। ये आप देख सकते हैं, जिसको बलगमी खांसी हो तो वो ये इस सिरप का इस्तेमाल करे, कोसोम ई का। तो इसकी जो कीमत है वो भी बहुत जो है ना कम रखी गई है। 75 रुपये इसकी जो है ना कीमत है। ये 75 रुपये की ये बोतल है जो आप देख रहे हैं कोसोमी सिरप की। और जो है ना ये बलगमी खांसी के लिए स्पेशल जो है ना फार्मूला तैयार किया गया है। और जो है ना सिरप को तैयार किया गया, बहुत ही अच्छी कंपनी है ये। और इसका रिज़ल्ट जो है ना फौरी तौर पर जो है ना ये आपकी खांसी को मुकम्मल तौर पर ठीक जो है ना रिमूव कर देता है और जो है ना ख़त्म कर देता है। और अगर आप ये छोटे बच्चों में इस्तेमाल करना चाहें तो छोटे बच्चों में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसका डॉक्टर से मशवरा कर लिया करेंगे कितनी डोज़ आपने इस्तेमाल करनी है। बड़े जो है ना अफराद तो इसका 1 चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर 8 से 10 साल का बच्चा है तो आधा चम्मच इस्तेमाल कर सकता है। और अगर उससे भी छोटा बच्चा है तो वो उसका चौथा हिस्सा जो है ना आप उसको डोज दे सकते हैं। तो खांसी के सिरप बहुत होते हैं। आप बेहतर है डॉक्टर से मशवरा करके जो है ना इस्तेमाल किया करें, क्योंकि खांसी कई किस्म की होती है। और फिर हर किस्म की खांसी के लिए अलग अलग सिरप जो है ना इस्तेमाल किए जाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो आज की पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।